एक दिन हनुमान जी मिट्टी से एक ट्रैक्टर बना रहे थे। तभी एक राक्षस आकर बोला, ये कैसा ट्रैक्टर है, मैं तो इससे कहीं बेहतर ट्रैक्टर बना दूंगा। अगले दिन राक्षस ने हनुमान जी को चुनौती दी और दोनों के बीच मुकाबला तय हुआ। पहले राक्षस ने बहुत ही शानदार और चमकदार ट्रैक्टर बनाया। राक्षस के साथ ही खुशी से चिल्लाने लगे, अब तो हमारी ही जीत होगी। फिर हनुमान जी ने अपनी भक्ति और शक्ति से सोने का शक्तिशाली ट्रैक्टर बनाया। यह देखकर देवता बोले, सच्चा धर्म और सच्ची शक्ति ही हमेशा जीतती है। अब फैसला आपके हाथ में है। राक्षस को जिताने वाले कमेंट करें, हनुमान जी को जिताने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें।